किधर जाना है? क्रैश पे चले जाओ यार, क्रैश पे लैंड करते हैं। अरे सब लोग इकट्ठे रहना यार प्लीज़। फॉर्म पे जा रहे हो? चलो ठीक है, फॉर्म पे ही चले जाते हैं। मैं तो टावर पे ही लैंड करूँगा यार, क्योंकि टावर बेस्ट है सबसे फ़िलहाल, क्योंकि सारे फॉर्म पे आ जाते हैं तो फिर गोली बहुत चलती है। अरे ये क्या मिला? रॉकेट। पहला किल हो गया। चलो एक गन मिली अच्छी, नहीं तो गन ही नहीं मिलती। अरे चल भाई, क्या कर रहा है? रॉकेट लॉन्चर को स्नाइपर की बुलेट से उठा दो यार। स्नाइपर भी मिली अच्छी है, ठीक है। चलते हैं यहाँ से, जाते हैं। बुलेट प्रूफ जैकेट ठीक कर ले थोड़ी, जल्दी जल्दी हो जा। वही बंदा आ रहा है, बंदा आ रहा है। एक किल ले लिया मैंने। इसकी ये गन अच्छी है, इसकी वाली गन अच्छी है। इसको ठीक है। ओहो, एक किल हो गया मेरा। कहाँ पे किल हुआ है? चलो डॉक्टर उठा लिया तो वो भी अच्छी बात है। अच्छा भाई, रिव्यू कर रहा हूँ, दे रहा हूँ, हौसला रख। छुप जा भाई, यहाँ पे बंदे आ रहे हैं, बंदे। भाई बहुत ऊपर पड़े। क्या कहते हो दोस्तों? बंदा है किधर? रॉकेट लॉन्चर मार रहा है यार। भागना बनता था ब्रो, भागना बनता था। लूटो निकलो यहाँ से बंदा।
यार जल्दी जल्दी दायरे में चलें, बंदे आ रहे हैं। किधर हो लाला जी, किधर हो? अरे यार फॉलो कर दो यार भाई को, सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो यार, कमेंट करो जल्दी से। अच्छा मेरे टीममेट तो वो हैं। ग्रेनेड फेंको। ओए मेरे पास ही गिर गया। मैंने फेंकना किधर था, मेरे पे गिर गया यार।